हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज का हमारा टॉपिक है कि बच्चों के सर्दी जुकाम का कैसे हम घरेलू उपचार करें। जब हमें कफ एंड कोल्ड हो जाता है तो हम सबसे पहले घरेलू उपचार करते हैं। सब काढ़ा पियेंगे, गर्म पानी से गरारे करेंगे और विक्स और तमाम तरह की चीज़ें यूज़ करते हैं। जब हमारे बच्चों को सर्दी जुकाम पकड़ लेता है तो हम चाहते हैं कि वो भी हमारे घरेलू उपचार से ही ठीक हो जाए। हम नहीं चाहते उनको दवाई देना, क्योंकि दवाई से उनको तकलीफ होती है। दवाई चाहे कैसी हो तकलीफ देती ही है, अभी नहीं तो बाद में इसके आफ्टर इफेक्ट्स आते ही है। सबसे पहले एज अ मदर हमें लगता है कि बच्चा बीमार हो उससे पहले मैं उसको ठीक कर दूं, कुछ ऐसा कर दूं कि वो ठीक हो जाए। तो आज हम वही करने वाले हैं कि हम अपने बच्चों को, अगर हमें लगता भी है ना कि ये बीमार होने वाला है, इसको खांसी जुकाम होने वाला है, तो हम पहले ही अलर्ट हो जाए और ये कुछ हमारे कुछ घरेलू नुस्खे हैं, कुछ टिप्स हैं, इनको आजमा के हम उसको ठीक कर दें। तो सबसे पहला है, सबसे पहले जो बच्चे ब्रेस्ट फीड पे हैं उनको ब्रेस्ट फीड कराइए। वो बहुत ही अच्छा होता है, इससे इम्यूनिटी बूस्ट होती है। दूसरा, स्टीम। जब जैसे हमारा म्यूकस जम जाता है, हमारी नाक बंद हो जाती है, तो हम स्टीम लेते हैं ना, बट बच्चे उस तरह स्टीम नहीं ले सकते। हमें क्या करना है, उनको एक पतीले में गर्म पानी कर लेंगे। उस गर्म पानी को बच्चे के सामने रख के उसको अपनी गोद में लेके बैठ जाएंगे और उसको उस पतीले के ऊपर उसका मुंह बार बार उसका फेस लेके आएंगे, जिससे कि उसे आने वाली भाप वो अपनी सांस के साथ अंदर ले। एक तो हुआ ये, स्टीम बहुत ही ज़रूरी होती है, जिससे कि जो जमा हुआ म्यूकस है वो मेल्ट हो जाता है। मस्टर्ड ऑयल, मस्टर्ड ऑयल तो कितना कारगर है, कितना इफेक्टिव है, ये आप सब जानते हैं। मस्टर्ड ऑयल हम खाने से लेके, बालों से लेके, नहाने से पहले लगाते हैं, सब कुछ करते हैं। हम बच्चों के लिए मस्टर्ड ऑयल कैसे यूज़ करेंगे? जी हाँ, एक आपको सीक्रेट शेयर करूं। जब हमें बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है, जब हमें कुछ समझ ही नहीं आता कि क्या करूं, मैं पता है क्या करती हूँ, हल्का सा मस्टर्ड ऑयल ऐसे ही नॉर्मली लेके अपनी नाक में, नाक के आगे लगा लो, या फिर अगर 2 ड्रॉप डालोगे, तकलीफ तो बहुत देगा, बहुत जलता है, लेकिन आई एम टेलिंग यू गाइस, तुरंत आपका म्यूकस क्लियर हो जाता है और 2 घंटे के अंदर आपका जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाता है। लेकिन बच्चों के साथ ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत जलता है। हाँ, तो बच्चों के लिए हमें क्या करना है, हमें मस्टर्ड ऑयल की उनको मसाज देनी है। हाँ, मसाज, मसाज का इम्पोर्टेंस आप सब जानते ही हैं कि, और आप अपने बच्चों को मसाज करते भी हैं, करनी भी चाहिए। हमें क्या करना है, मस्टर्ड ऑयल को गरम कर लेना है और उसमें मस्टर्ड ऑयल में कुटा हुआ लहसुन और अजवाइन के कुछ दाने डाल के उसको गरम कर ले। हाँ, उसको काला ना पड़ने दे, उसको गोल्डन सा रहेगा तब आप गैस बंद कर दें और उसको ठंडा होने दें। मतलब वार्म, हल्का सा गर्म रहेगा, जब बिल्कुल हल्का सा कोसा सा वार्म रहे, तब उसी कटोरी में जिसमें लहसुन और अजवाइन पड़ा होगा, अपने हाथ से लेके हथेली से इस तरह से आप अपने बच्चे के तलवों पे, हाथों के पाम पे, कमर पे, गर्दन के पीछे, छाती पे, हर जगह उसको लगाएं धीरे धीरे। आप उसको गले के पास थोड़ा अच्छे से लगाएं और तलवों पे भी उसको थोड़ा अच्छे से लगाएं, वो बहुत ही इफेक्टिव होता है। और मस्टर्ड ऑयल का एक और यूज़ होता है, और मस्टर्ड ऑयल आप ज़्यादा इफेक्टिव कब रहेगा, नहाने से 2 घंटे पहले आप ये वाली मसाज दे दें बच्चे को। एक बात बताऊं, हमें लगता है कि नहाना, बच्चों को शायद अगर वो बीमार है तो उसको ना नहलाए, लेकिन ऐसा नहीं है। बच्चा अगर बीमार है तो उसको ज़रूर नहलाना चाहिए, हल्के से, मतलब गर्म पानी से। मैं एज अ मदर मैं आपको सजेस्ट करूँगी, मेरा बच्चा जिस दिन से मेरे पास आया, मैंने एवरी डे, चाहे वो सर्दी है गर्मी है, उसको नहलाती हूँ। उसको आदत भी है, बिना नहाए वो रह भी नहीं सकती है। तो क्या करना है, आपको नहलाना जरूर है। नहलाने से बीमारी का कोई लेना देना नहीं होता। बच्चे बीमार होते हैं, कुछ दूसरे रीज़न होते हैं, उसकी वजह से नहाने से कभी बीमार नहीं होते। तो आपको गुनगुने गर्म पानी का बाथ डेली देना है। और एक और टिप्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। जब आप बच्चे को, अगर बच्चे को तकलीफ है, मतलब बच्चे की तबीयत ठीक नहीं है, तो सर्दी जुकाम है या हल्का सा फीवर है, तो आप क्या करें, उस गर्म पानी में थोड़ा सा नींबू निचोड़ लें, क्योंकि नींबू एंटीबायोटिक का काम करता है। कि जब गर्म पानी में डाल के नहाते हैं, वो बहुत हेल्प करता है बच्चे के पोर्स ओपन करने में और उसको फ्रेशनेस देने में और उसकी बॉडी की थकान उतारने में। उसके बाद आपको क्या करना है, विक्स और गरम सॉक्स सॉरी, विक्स और सॉक्स। आपको क्या करना है, बच्चे को जब आप सुखा के नहला के कपड़े पहना देते हैं, तो आपको सिंपली विक्स लेना है,
बेबी रब की बात मैं नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैं बेबी रब को रेकमेंड नहीं करती हूँ, मुझे उसके कोई भी असर नहीं समझ में आता। ये वाला हमारा ब्लू वाला विक्स, ट्रेडिशनल वाला, ये विक्स आप बच्चे के पैरों के तलवों पे लगाएंगी, अच्छे से लगा दें ऐसे करके, और फिर उसको सॉक्स पहना दें, बस उतना ही काफ़ी है। बहुत इफेक्टिव होता है ये, आप रात में सोने से पहले भी कर सकती हैं। जब बच्चा सोने जाता है तो उसको विक्स लगा दें और इसी तरह से उसको सॉक्स पहना दें, वो बहुत इफेक्टिव। आप बच्चे को स्पॉन्ज बाथ भी दे सकते हैं, वो जो मैंने नींबू और गर्म पानी बताया ना, जिसमें हम हल्का सा नींबू इसको यूज़ करते हैं, मतलब निचोड़ते हैं, तो आप उसमें क्या करेंगे, वो स्पॉन्ज बाथ भी उस पानी से दे सकते हैं अगर आपको नहीं नहलाना है बच्चे को तो। अब आपने सेनाइल ड्रॉप्स का नाम तो सुना होगा, जब बच्चे को जुकाम हो जाता है, उसका गला चोक हो जाता है, म्यूकस जम जाता है, तो सेनाइल ड्रॉप्स ना डॉक्टर सजेस्ट करता है। तो वो सेनाइल ड्रॉप्स वो जो नेज़ल ड्रॉप है वो कुछ और नहीं है, वो गर्म पानी और नमक का मिक्सचर है बस। तो आपको ऐसा मिक्सचर घर पे बना लेना है। इस तरह का कोई ड्रॉप, जैसे मैं अपने बच्चे के लिए इस तरह से बना के रख लेती हूँ, और ऐसा ये मेरा ड्रॉप है जिससे मैं डालती हूँ। आपको क्या करना है, ये गर्म पानी और नमक, मतलब गर्म पानी में नमक डाल के उसको घोल बना लें, और इस तरह की बॉटल में भर लें, या फिर कोई भी ड्रॉपर लेके बच्चे की नाक में 2 बूंद डाल दे, और मेक श्योर करें कि जब बच्चा आपका ब्रेस्ट फीड लेने जा रहा है उससे पहले डाले। उससे क्या होता है कि उसका जो पूरा म्यूकस जमा रहता है नली में वो क्लियर हो जाता है, और बच्चे को ब्रीदिंग में भी प्रॉब्लम नहीं होती, और वो दूध अच्छे से पी लेता है। तो ये आप 2-2 3-3 घंटे में कर सकती हैं। अगर ज़्यादा उसकी नाक में प्रॉब्लम है, गली ज़्यादा म्यूकस जमा हुआ है, तो 2-2 3-3 घंटे में इसको करते रहें, ये बहुत इफेक्टिव है। हाँ, अगर आपको ये नहीं करना है तो आप नेज़ल ड्रॉप भी मंगा सकती हैं दुकान में, बाज़ार में नेज़ल ड्रॉप बहुत ही इजीली अवेलेबल है, और उसकी कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, वो भी बहुत अच्छा है, बट मैं आई प्रेफर दिस। आपने कभी देखा जब हमें जुकाम हो जाता है और हम सीधे लेटते हैं तो किस तरह से म्यूकस यहाँ जम जाता है, यहाँ जम जाता है, हम सांस नहीं ले पाते, बहुत प्रॉब्लम होती है। ऐसे बच्चों के साथ भी होता है। जब बच्चे को जुकाम हो ना तो उसको सीधा ना सुलाए, उसके सर के नीचे हल्का सा पिल्लो लगा दे, हल्का सा ऊपर उठा दे। उससे क्या होगा, उसको बेबी को आराम से सांस आएगा, और उसका जो म्यूकस है ऊपर की तरफ नहीं चढ़ेगा। तो ये आप ज़रूर कर दें, ये बच्चे को बहुत हेल्प कर। आई होप को आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, फ्यूचर में मैं ऐसे ही वीडियोस लाती रहूँगी। और हाँ, प्लीज़ बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें, जिससे कि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तब तक अपने बच्चों का ध्यान रखें, अपना ध्यान रखें। टिल देन, बाय बाय।